110 वैरायटीज ऑफ मैंगो। अंकल कभी देखे इतने तरह के आम? नहीं भाई, इतना तरह पहली बार देख रहा हूँ। Subscribe to YPM Vlogs and click the bell icon so you never miss any video. Okay, लाइट प्रॉपर है, गाने बंद करता है कि कॉपीराइट ना आए, फिर एसी बंद कर देता कि आपको विंड नॉइस ना आए। वेल सो व्हाट्स अप गाइस, YPM Vlogs बैक है। और अंकल एसी बंद करते गर्मी हो चुकी है गाड़ी के अंदर। दिल्ली के अंदर गर्मी बहुत ज्यादा है। टेम्परेचर है 42.5 डिग्री सेल्सियस और अभी चल रहा है जुलाई का महीना, लेकिन फिर भी इतनी गर्मी है यार। और अभी आप लोग सोच रहे हैं मैं कहाँ जा रहा हूँ? मैं जा रहा हूँ नारायणा परांठे खाने के लिए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा फेमस जगह परांठों के लिए वो। और वहाँ पे मैं खाऊंगा कीमा परांठा। मेरे को भाई ने वही रिकमेंड करा कि बता कि वो कीमा परांठा खाइयो। और अंकल अभी कीमा परांठा खाओगे? कीमा पराठा ही खाएंगे बटर के साथ में? बटर के साथ। एक्चुअली मेरे को बटर बिल्कुल पसंद नहीं है, इसलिए बटर नहीं खाऊंगा। और इसके बाद मैं जाऊँगा दिल्ली हाट, क्योंकि यहाँ पे कुछ इवेंट हो रहा है मैंगो से रिलेटेड, तो पूरा को दिखाऊंगा इस वाले ब्लॉग के अंदर। और अगर पसंद है इसको लाइक कर देना। काफ़ी ज़्यादा गर्मी में बाहर निकला हूँ यार, आप लोगों के लिए मेहनत करता हूँ इतनी, सो एक लाइक तो बनता है। तो फिर ब्लॉग कंटिन्यू करते हैं। सो व्हाट्स अप गाइस, YPM Vlogs बैक हियर। सो गाइस मुझे बड़े प्रोडक्ट्स डिलीवर हुए हैं मेरे घर पे, तो दिखाता हूँ आपको प्रोडक्ट्स, फिर आपको दिखाता हूँ मैं नारायणा का फूड। सो गाइस देखिए इंस्टाग्राम पे पेज है जो फ़ोन्स के कवर्स और स्किन सेल करता है। सो मेरे को उन्होंने ये स्किन भेजी है मेरे मोटो G6 के लिए। देखिए डेडपूल की काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव स्किन है। एक कवर भेजा मेरे फ़ोन के लिए, ये मेरा मोटो G6। एक कवर भेजा मेरी मॉम के फ़ोन के लिए जो है iPhone 7 Plus, और इसके लिए भेजा लुई विटॉन का केस, ठीक है। और एक ये वाला है Samsung 8 Plus फ़ोन है, और इसके लिए भेजा देखिए ये वाला केस। एंड जितने भी लिंक्स इस पेज के आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। और यार काफ़ी ज़्यादा इसकी अच्छी फिटिंग आ रखी है, ये देखो। और स्किन भी यार बिल्कुल परफेक्ट कट्स है, तो आप खरीद सकते हो यार। और एक वहाँ पे ऑफर भी चल रहा है, तो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर पूरा लिखा हुआ। सो आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा अच्छे प्रोडक्ट्स हैं यार इनके। सो गाइस ये है शॉप MK ईस्ट, और मैंने लिया एक कीमा परांठा और एक साथ में गोभी का परांठा। गोभी का परांठा ₹50 का विदाउट बटर, और जो कीमा परांठा है वो ₹60 का विदाउट बटर। सो दिखाता आपको पूरा परांठा है। आ चुका हमारा परांठा, ये अचार दही और साथ में परांठा। और अंकल मजा आने वाला है एकदम। खाओगे? बिल्कुल। सो गाइस बस अभी एक ही बाइट ली, और इतना अच्छा परांठा है और अचार इतना टेस्टी है, और मतलब लेफ्ट डेट 10 out of 10। और सही लग रहा है ना? बहुत अच्छा लग रहा है। और ये आ चुका है हमारा कीमा परांठा। तो पहले राइस को खत्म करते हैं, फिर खाते हैं कीमा परांठा। सो गाइस ये कीमा परांठा है, कितनी ज़्यादा उसमें स्टफिंग कर रखी है, मतलब पूरा परांठा स्टफिंग से भरा हुआ है। ये नहीं कि कहीं पे स्टफिंग मिसिंग है। और मतलब यार टेस्ट ऑसम है इसका। एंड गाइस यहाँ पे एक और बात है परांठों की, कि यहाँ पे 24 आवर्स ओपन रहते हैं परांठे। आप कभी भी आओ, चाहे रात को आओ चाहे दिन में आओ, आपको परांठे यहाँ पे मिल जाएंगे। और मैं कई बार यहाँ पे वैभव के साथ भी आया हूँ परांठे खाने के लिए, काफ़ी ज़्यादा अच्छे परांठे यहाँ पे मिलते हैं यार। लेकिन यहाँ इस वाली शॉप का मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई करा, एंड शॉप का जो टेस्ट है वो ऑसम है। एंड मैं सजेस्ट करूँगा कि इस शॉप से आओ अगर आप खाओगे तो। सो गाइस परांठे मैं खा चुका हूँ, और अब मैं जा रहा हूँ दिल्ली हाट की तरफ, क्योंकि यहाँ पे कुछ फेस्टिवल हो रहा है मैंगो से रिलेटेड। तो ज़रा चलता हूँ दिल्ली हाट। ओके मैं दिल्ली हाट पहुंच चुका हूँ। गर्मी बहुत ज़्यादा है यार। और ये रहा पूरा दिल्ली हाट, ठीक है। और अभी ज़रा चाहता हूँ टिकट लेता हूँ, बताता हूँ टिकट के रेट्स क्या है। तो चलो चलता हूँ दिल्ली हाट के अंदर। सो गाइस मैं आ चुका हूँ अंदर है, जो टिकट है ₹20 की है फॉर 1 एडल्ट। एंड ये देखिए यहाँ पे कुछ अलग सा कुछ हो रहा है। सो गाइस अभी मैं गया था इस वाले हॉल के अंदर, और इसे मैंने देखी टोटल 110 वैरायटीज ऑफ मैंगो। अंकल कभी देखे इतने तरह के आम? नहीं भाई, इतना तरह पहली बार देख रहा हूँ। आपको क्या लग रहा है, क्या क्या कर रखा है इन्होंने? हमें तो लग रहा है कि डबल लगा रखे हैं। और यार इतनी सारी वैरायटी देख के यार मेरा भी दिमाग खराब हो रहा है कि यार क्या है यहाँ पे। द नेक्स्ट। सो गाइस ये नेक्स्ट डे, और यार मैं क्या सोच रहा हूँ कि यार ये वाली जो मेरी पूरी जगह खाली है ना, यहाँ पे मैं एक लगाऊँ कंप्यूटर टेबल, और साथ में इस यहाँ पे करवाऊँ एक PC बिल्ड। जो PC की स्पेसिफिकेशन रही है वो मिनिमम मेरे को चाहिए i7 8th जनरेशन, क्योंकि ये वाला जो मेरा मैकबुक प्रो है ना काफ़ी ज़्यादा स्लो हो चुका है। और यार इसको सोच रहा हूँ मैं सेल आउट करने की, ठीक है। और यार मेरे को PC बनवाना है, उसमें ग्राफिक कार्ड लगाऊंगा अराउंड 1060 रोटेक का, ठीक है। और रैम लगाऊंगा 8GB DDR4 मिनिमम रैम,
ठीक है। तो अगर किसी के यहाँ पे जाना है ना, तो वहाँ पे आपको मिल रही होगी ईमेल आईडी, आप मुझे इस ईमेल आईडी पे ईमेल कर दो कि यार यहाँ पे सबसे सस्ता मिल जाता है या आपकी कोई शॉप है, तो उसको मैं प्रमोशन कर दूंगा, ठीक है। और जो बेस्ट प्राइस होगा मेरे को वहाँ पे मिल जाएगा। और यार अगर आप मेरे को अभी तक इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं करे, मेरी इंस्टाग्राम आईडी यहाँ पे आ रही होगी, इंस्टाग्राम में मेरे को फॉलो कर लो यार जल्दी से, क्योंकि यार अभी जब मैं पीसी बिल्ड कराऊंगा तो हो सकता है कि वीडियो थोड़े डिले हो जाए, ठीक है। तो आप यार अगर मेरे को इंस्टाग्राम में फॉलो करते रहोगे, मैं काफ़ी ज़्यादा इंस्टाग्राम पे एक्टिव रहता हूँ, तो यार आपको मिलेंगे मेरे को पे रेगुलर अपडेट्स, ठीक है। सो यार YPM व्लॉग्स मेरी इंस्टाग्राम की आईडी इसलिए बोल रहा हूँ, वहाँ पर फॉलो कर लो इंस्टाग्राम पे। और गाइस एक और चीज़ की, अब मैं जरा जा रहा हूँ कंप्यूटर मार्केट के अंदर। यार मेरे घर के पास में है डिस्ट्रिक्ट सेंटर जनकपुरी, एंड वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बड़ी मार्केट है कंप्यूटर की एक्सेसरीज़ की। सो जाता हूँ एक बार वहाँ पे और देखता हूँ क्या प्राइस है। ओके सो गाइस मैं आ चुका हूँ डिस्ट्रिक्ट सेंटर के अंदर। ये पूरा डिस्ट्रिक्ट सेंटर और ये पूरी पार्किंग लॉट है। सो जाता हूँ जरा कंप्यूटर मार्केट के अंदर में। सो कैसी लगी आपको ये वाली वीडियो, मुझे बताना कमेंट सेक्शन के अंदर। एंड जितने भी लिंक्स हैं प्रोडक्ट के आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। काफ़ी ज़्यादा अच्छे यार प्रोडक्ट्स हैं, कीज और स्किन्स के, स्किन्स अच्छी हैं, कवर्स अच्छे हैं, एंड वहाँ पे मिलेगा आपको मेरी तरफ से 20% का डिस्काउंट, ठीक है। और इस लोग को यहीं पे एंड करता हूँ, बाय।